दोस्तों ये लड़का अपनी पत्नी को डराने के लिए हाथ में सांप वाला ग्लव्स पहन लेता है। तभी इसकी पत्नी डर जाती है और सांप को भगाने के लिए अपना पर्स इस आदमी के इधर फेंक देती है। तभी ये लड़का इस पर्स में जोरों जोरों से डंस मारने लगता है। यह देखकर के लड़की अंदर भागने लगती है और अंदर में से किसी को बुलाने लगती है। तभी ये लड़की अंदर से सांप पकड़ने वाली मशीन ले आती है और हिम्मत जुटा करके इस आदमी के इधर आने लगती है। तभी ये लड़का जोरों जोरों से डंस मारने लगता है। ये देख करके लड़की पीछे भाग जाती है। तभी ये लड़की जोरों जोरों से चिल्लाने लगती है, लेकिन अंदर से कोई नहीं आता है। उसके बाद ये लड़की इस बार सांप को पकड़ लेगी सोच करके इस लड़के की इधर बढ़ती है। इसके आगे इस लड़के के साथ बहुत बुरा हो गया, पर उसे देखने से पहले मुझे मालूम है कि आपने फैमिली से बहुत प्यार करते होंगे। अगर प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट में फैमिली जरूर लिख दीजिएगा, जिससे मुझे मालूम चल सके आपने फैमिली से बहुत प्यार करते हो। तब ये लड़की आकर के इस लड़के के हाथ को मशीन से दाब देती है और इस लड़के को डराना बहुत भारी पड़ जाता है।